अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले थे ब्लैक ऊपर डबल शॉक कंट्रोलर की जॉयस्टिक की, और ये बस एक ओपन पड़ा हुआ है, एक हम अभी ओपन करेंगे। पहले ओपन कर लेते हैं। इट्स डेडिकेट डाटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क कंपनी। ये बस ब्ला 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 इसके बारे में लिखा हुआ है। ये मॉडल नंबर BC-JP 801 है। डबल शॉक कंट्रोलर आपको नज़र आ रहा होगा सारा कुछ। हाई स्पीड USB कंट्रोलर लिखा हुआ है। इस कंपनी का कुछ सामान मैं पहले से यूज़ कर चुका हूँ, वो तो काफ़ी हद तक बेहतर था, बट इस चीज़ के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है। ये है जी कंट्रोलर। काफ़ी लंबी वायर है, तकरीबन 1.5 मीटर तक की होगी इसकी वायर, और USB टाइप है इसका सारा कुछ। और ये नॉर्मली इंस्टॉल अपना, इसके साथ कोई CD वगैरह नहीं निकली, मतलब कि इसे हमें खुद ही इंस्टॉल करने पड़ेंगे ऑनलाइन नेट से इसके ड्राइवर्स वगैरह। और ग्लासी स्किन है इसकी, नीचे ये प्लास्टिक है, बट मुझे लग रहा है कि ये कलर किया हुआ है प्लास्टिक के, उसी ग्लासी स्किन के ऊपर मेट सी यहाँ से फील आती है, मेट कलर की अंदर लाइंस हैं। और ऊपर ये ग्लासी है, ये काफ़ी शोर करने वाले बटन हैं इसमें, और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। डबल शॉक हैं और मूवेबल बटन भी काफ़ी अच्छे हैं। टर्बो ऑटो बटन, सिलेक्ट, स्टार्ट, क्लियर, मोड, नीचे लेफ़्ट राइट जो बटन हैं, ये काफ़ी अच्छी फील दे रहा है, बट ये यूज़ करने के बाद ज़्यादा अच्छा पता चल सकता है कैसे हैं कैसे नहीं है। और बट जैसे सोचा था वैसे ये नहीं निकले। और इनकी प्राइस इनकी 1200 कह रहे थे, बट मार्केट में इधर उधर खज्जल होने के बाद 800 वाला भी मिला, 700 में मुझे मिले सादिकाबाद में, बट लाहौर हॉल रोड से हमें ये 500-400 तक भी मिल सकते हैं। और बस यही, काफ़ी अच्छी लुक आ रही है इन्हें देख के, बट मुझे लग रहा है थर्ड क्वालिटी वाली आवाज़ थर्ड क्वालिटी वाली है। ये इन बटन्स की ज़्यादा आवाज़ है। नीचे नंबर 2 वाले बटन लेफ्ट राइट पे हैं, जूम फायर जो भी हम इस पे सेट कर सकते हैं करेंगे। और यूज़ करने का एक्सपीरियंस भी मैं आपको बताऊंगा कैसा रहा। देखने में हम अच्छे लगे मुझे, बट जैसा सोचा था वैसे नहीं है, वो यूज़ करने के बाद पता चलेगा। एंड थैंक फॉर वॉचिंग माई वीडियो, और शेयर, लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल।